दोस्तों, ये वाले वीडियो में मैं टाटा का एक रैटलिंग नॉइज़ वाला इशू मैं यहाँ पे कवर करना चाहूँगा। बहुत सारे लोग बोलते हैं यार टाटा की टियागो में बहुत रैटलिंग है, टाटा की टियागो में बहुत रैटलिंग है, टाटा की कार्स में बहुत ज़्यादा रैटलिंग नॉइज़ है। तो मैं उन सबको बता देना चाहता हूँ, देखो यार रैटलिंग नॉइज़ ऐसे नहीं आती। और ये मैं बता रहा हूँ, फर्स्ट टाइम कार बायर्स हमेशा टाटा की गाड़ी लेते हैं। ये तो आप लिख के ले लो, जैसे मैं भी फर्स्ट टाइम कार बायर हूँ। तो जो फर्स्ट टाइम जो कार बाय करते हैं उन लोगों की फैमिली में पहली बार गाड़ी आती है। और पहली बार जब गाड़ी आती है ना, तो उन लोगों को पता नहीं होता गाड़ी को मैनेज कैसे करते हैं, कैसे हैंडल करते हैं। तो मैं बता रहा हूँ आपको होता क्या है, रैटलिंग नॉइज़ के पीछे राज क्या है। दरवाज़ा खोलो, ऐसे दरवाज़ा खोला, अब उसके बाद फुल ताकत लगा के, इतना ताकत जितना उसके बाजू में ताकत है ना, ऐसे करके फुल गुस्से में धड़ाम पूरा पूरा पावर लगा देते हैं गाड़ी को बंद करने में। अब देखो और एक चीज़ बता रहा हूँ, बोनट को खोलते हैं, ये बोनट भी खोलते हैं और उसके बाद इसको भी इतना ज़ोर से पटकते हैं जितना उनके बाजुओं में ताकत है। तो इससे क्या होता है ना, जो गाड़ी की जॉइंट्स हैं वो हिल जाते हैं। और एक चीज़ बता रहा हूँ क्या क्या हिल जाता है, ये सब हिल जाता है, ये जो है ना ये सब हिल जाता है। गाड़ी को अंदर बैठे गाड़ी में इसको पकड़ेंगे और ज़ोर से खींच के बंद करेंगे, बाहर से भी इसको ज़ोर से बंद करेंगे, तो ये सारा हिल जाता है यार, ये सारा हिल जाता है। ये ना गाड़ी पहले ऐसे नहीं थी, रैटलिंग नहीं थी पहले, ये तो अभी अभी आई है, अभी अभी आई है। ठीक है, तो इसको बंद करते हैं, इसको भी ज़ोर से बंद करते हैं, इस वजह से रैटलिंग आती है। रैटलिंग कोई बड़ा इशू नहीं है, मैं बता रहा हूँ। और देखो, मारुति हो गया, होंडा हो गया, वो सब गाड़ी उन लोग लेते हैं जिनके पास ऑलरेडी पहले से गाड़ी हो, और उन लोग हमेशा प्यार से ही गाड़ी बंद करते हैं। मैं बता रहा हूँ, जिनके पास पहले गाड़ी है ना, उन लोग प्यार से ही बंद करेंगे ऐसे, क्योंकि उनको पता है कि प्यार से बंद करने से भी गाड़ी बंद हो जाती है। ऐसा नहीं कि दरवाज़े को ज़ोर से बंद करोगे तो ही बंद होगा। ये पीछे भी यही है, इसको खोलेंगे, खोल के दिखाई देता हूँ यार, आप वीडियो बना रहे हैं ना तो खोल के दिखा देते हैं। तो ये ऐसे खोलेंगे, ये खुल रहा है, ये थोड़ा रुक गया, पता नहीं वक्त हो गया ना इस वजह से। इसको भी ज़ोर से बंद करेंगे, ये भी प्यार से बंद होता है, देखो ये देखो, बस ऐसे ही करना है। तो हम लोग करते हैं ज़ोर से गाड़ी बंद, तो गाड़ी ना हिल जाता है यार। ये जो है इधर से कनेक्टेड है, देख लो, ये जो पीछे है ना, पीछे इधर से कनेक्टेड है, ये सारा, ये अब इधर से कनेक्टेड, तो इधर के जॉइंट्स हिल गए। दरवाज़ों को ज़ोर से बंद करोगे तो इधर के जॉइंट्स हिल गए। तो इस वजह से ना यहाँ पे जो नट बोल्ट्स ढीले हो जाते हैं, तो इस वजह से ना गाड़ी में रैटलिंग नॉइज़ आ जाती है। तो अब की बार जो भी बोलते हैं ना टाटा की गाड़ी में रैटलिंग नॉइज़ आती है, तो मत सुनना। टाटा गाड़ी ख़राब नहीं है, रैटलिंग नॉइज़ के मामले में उनके ओनर्स ख़राब है यार। पहली बार गाड़ी यूज़ करते हैं, जोर जोर से पटकते हैं। तो जिन के पास भी टाटा की टियागो है, ज़रूर कमेंट करके बताना रैटलिंग नॉइज़ है कि नहीं, और आपके फैमिली में दरवाज़ा कैसे बंद करते हैं ये भी मेरे को कमेंट करके बताना। ठीक है, चलो बाय, सब्सक्राइब करके जाना दोस्त। तो अभी मैं कुछ ख़राब रास्तों पे चलूँगा, और ख़राब रास्तों में आप गाड़ी की रैटलिंग आप सुनना, मैं नहीं सुनवाऊँगा, आप सुनना। मेरी गाड़ी को ठोक ठोक के सब बर्बाद कर दिए दरवाजे वगैरह का। आप देखो, सुनो। आप सुनना, ठीक है। तो इस प्रकार से कुछ रैटलिंग है, मेरी गाड़ी को ना पूरा ठोक ठोक के बर्बाद कर दिए लोग। अब यहाँ पे बहुत बड़ा गड्ढा है ना, बहुत बड़ा गड्ढा है। और सामने में देखो इंक्लाइन है, अभी मतलब चढ़ाव है, तो मैं गाड़ी में रेस नहीं दूंगा अपने आप ही।
अपने आप ही चढ़ जाएगी। देखना मैं रेस में पैर नहीं रखा हूँ, देखना। तो कुछ इस प्रकार से रैटलिंग है यार, लेकिन लोग बर्बाद कर दिए मेरी गाड़ी को। बाय।